भाई आज हम देखेंगे नेचर का जादू। ये गाड़ी पहाड़ के ऊपर चढ़ रही है, इसी तरह ये बोतल भी पहाड़ के ऊपर की तरफ जा रही है। दरअसल माना जाता है अमेरिका के इस पहाड़ पर यहाँ के राजा और एक मगरमच्छ की लड़ाई हो गई थी, पर इस लड़ाई में दोनों मारे गए और आज हर चीज को उनकी आत्मा पहाड़ के ऊपर धक्का लगाती है। पर इसकी असलियत कुछ और है। दरअसल ये सिर्फ एक ऑप्टिकल इल्यूजन है, जैसे की एक जहाज है जो ऐसा लग रहा है जैसे हवा में उड़ रहा है, पर ऐसा कई जगह देखा गया। दरअसल ये जहाज पानी पर ही है, पर पानी का रंग आसमान जैसा है, जिससे ये हवा में उड़ता हुआ दिखता है। क्या तुमने कभी चलने वाले पत्थर देखे हैं? ऐसे पत्थर ज्यादातर रेगिस्तान में मिलते हैं। कई लोगों को लगता है कि इन्हें एलियन चलाते हैं। दरअसल जब यहाँ बारिश होती है तो पानी रात में बर्फ बन जाता है, सुबह वो बर्फ टूट जाती है और हवा बर्फ को पत्थर के पीछे जमा कर देती है, जो धीरे धीरे पत्थर को आगे ढकेलता है। ये भाई रॉक बैलेंसिंग कर रहा है। कई बार इन लोगों को रॉक स्टार कहा जाता है और ये दिखने में काफी ज्यादा कमाल है। एक आदमी ने तो ये हवा में उड़ने वाले पत्थर भी बना दिए, जो बहुत शानदार है।